All right, hi everyone, good afternoon. Hi Ankush, good afternoon. All right, can you guys hear me and see the screen? ठीक है, great. अच्छा, last class में जो मैंने आप लोगों को बताया था, पढ़ाया था, उसमें किसी को कुछ doubt है? Any question? Any doubt? No, sir. All right. तो हम लोगों ने लास्ट क्लास में चैप्टर का इंट्रोडक्शन एज वेल एज बेसिक कॉन्सेप्ट समझ लिए थे. व्हाट इज ऑक्सीडेशन नंबर एंड ऑक्सीडेशन स्टेट, हाउ इट इज कैलकुलेटेड वाया स्ट्रक्चर्स और वाया सम सेट ऑफ गाइडलाइंस. एंड वी डिड ऑल्सो नोटिस सम एग्जाम्पल्स जिसमें द गाइडलाइंस यूज टू प्रोवाइड अस आइदर एवरेज वैल्यूज और इनकरेक्ट वैल्यूज. And how the correct values could be. Now, towards the end of the lecture also, हम लोगों ने redox reactions के कुछ types discuss किए थे, in which we spoke about the simple redox reactions, like एक element oxidize हो रहा है, दूसरा element reduce कर रहा है, as well as examples of disproportionation and comproportionation, जहाँ पे same element undergoes oxidation as well as reduction. We also discussed intramolecular redox reaction. Molecules में, like within the same molecule, one element undergoes oxidation and the other element undergoes reduction. Okay, then हम लोगों ने कुछ common list of oxidizing and reducing agents के बारे में बात किया था, बहुत ऊपर ऊपर से, because आपको ये starting में ऐसे बैठ के रट्टा नहीं लगाना है. You will need to refer to this time and again when solving questions. All right. तो इसके आगे की बात का discussion शुरू करते हैं हम लोग अब. Now, अब observe करना. जैसे mole concept में भी था in the beginning, you understand the basic concepts, and after that the key objective of that chapter becomes analyzing reactions. मतलब how much amount of reactants would be required to produce how much amount of products and all of those calculations is what was the key objective of mole concept chapter. The same objective gets repeated over here. However, the focus will be primarily the redox reactions. Now, अब notice करना when you were solving mole concept ke questions, one of the first things which you used to do was write a balanced reaction, and that is what then used to help you in finding out that kitne amount of reactant kitna amount of product ke sath mein react kare, kitna amount ek reactant ke sath mein react karega, kitna product produce hoga. So on the same lines, आपको रिडॉक्स रिएक्शंस को भी बैलेंस करना आना चाहिए. सो लेट मी टेक अ क्विक लुक इनटू द बैलेंसिंग ऑफ रिडॉक्स रिएक्शंस. नाउ देयर आर मल्टीपल वेज व्हिच वन कैन यूज, हाउएवर आई विल बी यूजिंग जस्ट वन कॉल्ड एज आयन इलेक्ट्रॉन मेथड. ठीक है, नाउ एज सच बैलेंसिंग वोंट बी एन इंपॉर्टेंट एक्टिविटी in this chapter as you progress to the next or next to next lecture. However, it becomes a good concept to know because it helps in understanding the basics of how electrons are getting exchanged within a redox reaction, right? Because that is the whole and sole aspect of a redox reaction. Koi electron de raha hai, koi electron le raha hai. Now you might also have a doubt in the sense that sir, balancing of reactions तो हम लोगों ने already पढ़ा हुआ है, इसमें ऐसा नया क्या हो गया? Hit and trial method होता था जिसमें we go element by element and then try to balance it out. Well, you can do that over here as well. Nobody is going to stop you from doing that. However, it so happens that the number of elements sometimes become overwhelming. जरूरत से ज्यादा एलिमेंट्स आ जाते हैं जिनको बैलेंस करना हिडन ट्रायल से बहुत ज्यादा टाइम कंज्यूमिंग हो जाता है.
फॉर एग्जाम्पल समथिंग लाइक दिस इन फ्रंट ऑफ यू वुड बी अ क्लासिक एग्जाम्पल ऑफ हाउ डू आई गो अबाउट बैलेंसिंग सच केस बैलेंसिंग सच रिएक्शन. नाउ अब इसमें आप नोटिस करना हिट एंड ट्रायल से तो काफी टाइम लग जाएगा. हाउएवर देयर इज अ स्टेप बाय स्टेप मेथडोलॉजी विच कैन हेल्प अस इन आंसरिंग सच क्वेश्चंस और बैलेंसिंग सच रिएक्शंस इन अ श्योर शॉर्ट मैनर. वो स्टेप्स क्या रहेंगे एक बार क्विकली इनके थ्रू हम लोग चलते हैं. इस एग्जाम्पल में आपको समझ में आएगा एंड पर्टिकुलरली दिस एग्जाम्पल इज समथिंग विच आई एम डीलिंग इन एसिडिक मीडियम. ठीक है, मैं एक सेट ऑफ स्टेप्स लिखाऊंगा आपको एसिडिक मीडियम के, वही सेट ऑफ स्टेप्स रिपीट होंगे फॉर बेसिक एज वेल एज न्यूट्रल मीडियम विद अ स्लाइट चेंज इन द एंड. ठीक है, तो सबसे पहले नोटिस करना कैसे वर्क करेंगे हम लोग. सो स्टेप वन वुड बी टू आइडेंटिफाई द रेडॉक्स एटम्स. सो इन ऑर्डर टू आइडेंटिफाई द रेडॉक्स एटम्स आई रीराइट दिस इक्वेशन. लेट्स से यहां पर कॉपी पेस्ट कर देता हूं एंड आई ट्राई टू राइट द ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ ऑल द एलिमेंट्स प्लस वन प्लस सेवन माइनस टू प्लस टू प्लस सिक्स माइनस टू प्लस वन प्लस सिक्स माइनस टू like manganese plus 2 sulfur plus 6 oxygen minus 2 iron plus 3 sulfur plus 6 oxygen minus 2 potassium plus 1 sulfur plus 6 oxygen minus 2 plus 1 minus 2. theek hai, ye speed aapki with time develop ho jayegi. however what you realize over here is manganese and iron are undergoing change in oxidation state, so they are the redox atoms. ठीक है, देन यू गो फॉर स्टेप टू इन विच यू राइट हाफ रिएक्शंस. यूजिंग ओनली द रेडॉक्स एटम्स एंड यहां पर एक इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट रहेगा एंड रिटेन देयर सबस्क्रिप्ट. व्हाट डू आई मीन बाय दिस रिटेनिंग देयर सबस्क्रिप्ट. सो Mn सबस्क्रिप्ट उसका वन है, Fe सबस्क्रिप्ट उसका वन है, इज गिविंग Mn प्लस टू सबस्क्रिप्ट उसका वन है एंड Fe2 ठीक है इन प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट. ठीक है, तो ये सबस्क्रिप्ट यहां पे रिटेन कर लेना. एंड ऐसा क्यों है ये आपको थोड़ी देर बाद समझ में आएगा एंड जस्ट फोकस ऑन द रेडॉक्स एटम्स ओनली. ठीक है, नाउ स्टेप थ्री में what I would recommend is that you write half reactions and balance them. When I say balance, it has got two components to it. There should be a balance of atoms as well as a balance of charge. How does that work? यहाँ पे आप नोटिस करना. So you will split the reaction into two halves. One will be oxidation half, one will be reduction half. So you have say oxidation half and one will be reduction half. Which element is undergoing oxidation? Over here. Iron. Correct. So I will write the oxidation half. Fe2 plus is giving Fe3 plus, and don't forget to retain the subscripts. Okay? Make sure you retain those subscripts.
रिडक्शन हाफ भी मैं लिख लेता हूँ. रिडक्शन हाफ कैसा है, एम एन प्लस सेवन से एम एन प्लस टू जा रहा है, राइट. नाउ बैलेंस करना है, ठीक है, एटम्स को बैलेंस करेंगे. तो यहाँ पर आयरन का एक एटम है और यहाँ पे दो एटम है, तो मैं यहाँ पर कोफिशिएंट टू लगा के एटम बैलेंस कर देता हूँ, ठीक है. व्हाट अबाउट चार्ज, यहाँ पर चार्ज कितना है, टू इंटू टू दैट इज प्लस फोर, और यहाँ पर भी दो आयरन के एटम है प्लस थ्री स्टेट में, तो ये प्लस सिक्स में है, राइट. तो कितना चार्ज का डिफरेंस है, दो. एंड अब मुझे चार्ज बैलेंस करना है यूजिंग इलेक्ट्रॉन्स. सो हाउ मेनी इलेक्ट्रॉन्स विल कम ऑफ यूज, टू इलेक्ट्रॉन्स. इलेक्ट्रॉन्स कहाँ लिखूं मैं, लेफ्ट हैंड साइड की राइट हैंड साइड, राइट हैंड साइड, राइट. ताकि यहाँ पर ये प्लस सिक्स और माइनस टू करके यहाँ पे प्लस फोर है, यहाँ पे प्लस फोर, तो चार्ज भी बैलेंस हो गया आपका. एटम तो बैलेंस हो गई सही, चार्ज भी बैलेंस हो गया. यहाँ पर रिडक्शन हाफ में एटम बैलेंस्ड है, वन वन एटम दोनों तरफ है, और इधर प्लस सेवन इधर प्लस टू चार्ज है, तो पांच इलेक्ट्रॉन लगेंगे, माइनस फाइव प्लस फाइव, तो पांच इलेक्ट्रॉन किधर ऐड करूं मैं, लेफ्ट हैंड साइड में. और ये सब आपको अब ऐसे भी समझ में आएगा, क्योंकि ऑक्सीडेशन की डेफिनेशन होती है रिलीज ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, एंड रिडक्शन की डेफिनेशन होती है गेन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, राइट. सो दैट ऑल्सो नाउ इज मेकिंग सेंस टू यू. अब नेक्स्ट स्टेप पर आ जाना, विच विल बी स्टेप फोर, दैट इज कंबाइन दीज हाफ रिएक्शंस अगेन. कंबाइन हाफ रिएक्शन सच दैट इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट, राइट. एंड द लॉजिक फॉर इट इज बेसिकली इलेक्ट्रॉन जो दे रहा है, ठीक है, वो दूसरा स्पीशीज ले रहा है. इलेक्ट्रॉन ना तो हवा में लाइक गायब हो रहे हैं ना प्रोड्यूस हो रहे हैं, एक स्पीशीज दे रही है दूसरी स्पीशीज ले रही है. सो अब अगर मुझे इलेक्ट्रॉन कैंसिल आउट करना है तो मुझे क्या करना पड़ेगा, इस रिएक्शन को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इस रिएक्शन को फाइव से मल्टीप्लाई करके ऐड करना पड़ेगा, यस सर, राइट. सो यहां पर व्हाट आई सी और गेट इज मल्टीप्लाई ऑक्सीडेशन हाफ बाय फाइव मल्टीप्लाई रिडक्शन हाफ बाय टू एंड देन इन दोनों को एड अप कर, तो ये कैसा हो जाएगा, इसको फाइव से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये टेन एफ ई टू प्लस प्लस यहाँ पर ये टू से मल्टीप्लाई होगा टू एम एन सेवन प्लस इज गोइंग टू गिव यू फाइव एफ ई टू थ्री प्लस एंड टू एम एन प्लस टू. नाउ यू कम टू द स्टेप फाइव, ठीक है. यहां तक जो आपने करा ये काफी अच्छा था. दिस इनफैक्ट प्रोवाइड्स अ लॉट ऑफ इंफॉर्मेशन अबाउट हाउ मच सम स्पीशीज इज गोइंग टू रिएक्ट विद द अदर स्पीशीज, बट अभी खत्म नहीं हुआ है टास्क, अभी हमारा टास्क बचा हुआ है, टोटल सात आठ स्टेप्स रहेंगे. सो नाउ कमिंग टू द स्टेप फाइव, वी विल से दैट री राइट द इक्वेशन using original molecules or ions. What do I mean by this? ये जो Fe2+ था ये कहाँ से आ रहा था? FeSO4 से. Mn+7 कहाँ से आ रहा था? FeSO4 से, right? ये याद करना, ये equation अगर नहीं लिखी है तो screenshot ले लो ताकि याद आता रहे, ठीक है, screenshot ले लो चाहिए तो. ठीक है, सो ये Fe2 plus FeSO4 से आ रहा था, ये Mn7 plus MnSO4 से आ रहा था, ये Fe2SO4 whole thrice से आ रहा था, और ये MnSO4. ठीक है, अभी बैलेंस नहीं हुई है बट वी आर मेकिंग गुड प्रोग्रेस. अब नेक्स्ट स्टेप पे फोकस करना, नेक्स्ट स्टेप रहेगा दैट
एक्सेप्ट ऑक्सीजन एंड हाइड्रोजन बैलेंस अदर स्पेक्टेटर एटम्स. स्पेक्टेटर एटम्स क्यों? बिकॉज दे डिडंट पार्टिसिपेट इन रेडॉक्स रिएक्शन, दे वर जस्ट मेंटेनिंग दैट सेम ऑक्सीडेशन स्टेट. उनको आप बैलेंस कर लो, ऑक्सीजन हाइड्रोजन को छोड़ देना. ठीक है, तो यहां पर आयरन इज एन स्पेक्टेटर. ठीक है, सल्फर वॉज अ स्पेक्टेटर. सल्फर कितना है यहाँ पर? लेफ्ट हैंड साइड पर 10. राइट हैंड साइड पे अगर मैं देखूंगा, कैलकुलेट करूंगा, तो 5 × 3 = 15 + 2 यहाँ पे भी है ना, 17. राइट, तो यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पर 10 है और राइट हैंड साइड पर 17 है. ठीक है, तो मुझे लेफ्ट हैंड साइड पर सल्फर चाहिए और कितने चाहिए? 7. यस सर. तो मैं यहाँ पर क्या ऐड कर दूं 7 सल्फर के लिए? क्या स्पीशीज दिख रही है आपको जो मैं ऐड करूं फॉर 7 सल्फर एटम्स? यहाँ पे मैं 7H2SO4 ऐड कर सकता हूँ, है ना? H2SO4 yes, सल्फर. ऑल राइट, सो मैं ऐसा करूंगा 10 FeSO4 + 2 KMnO4 इज गिविंग 5 Fe2SO4 whole thrice + 2 MnSO4. तो अभी मैं यहाँ पर 7H2SO4 डाल देता हूँ. अच्छा, तो सल्फर तो मेरा बैलेंस हुआ, देन पोटेशियम की बारी आती है. ठीक है, पोटेशियम यहाँ पर 2 है और राइट हैंड साइड पे कुछ भी नहीं है, तो व्हाट शुड आई ऐड ओवर हियर सो एज टू बैलेंस द पोटेशियम? सर हैं दो दो साइड पे. तब दूसरी वाली साइड पे भी हैं पोटेशियम्स. सर K2SO4. K2SO4 दूसरी वाली साइड पे दिख रहा है हमें, K2SO4 है, तो मैं एक मॉलिक्यूल डाल दूं उसका ताकि पोटेशियम बैलेंस हो जाए. यस सर. बट ऐसा करने में एक सल्फर भी यहां पर एक्स्ट्रा आ गया ना. हां सर. यस, तो फिर मुझे यहाँ पर इसको 8 कर देना चाहिए. ठीक है, थोड़ा सा हिट एंड ट्रायल रहेगा. ठीक है, दिस इज यू कैन से अ बिट ऑफ हिट एंड ट्रायल जो कि आप करते आ रहे हो मूल कंसेप्ट में. अच्छा, बाकी तो फिर ऑक्सीजन और हाइड्रोजन है जिनको अपन अभी बैलेंस नहीं करेंगे. ठीक है, अभी अपन रिडॉक्स एटम्स एंड हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अलावा जो भी स्पेक्टेटर एटम्स थे वो बैलेंस हो गए. ठीक है, तो अब अपन नेक्स्ट स्टेप पर आ सकते हैं, दैट इज स्टेप 7, जहां पर वी विल से नाउ दैट विल बैलेंस ऑक्सीजन. ठीक है, सो यहां पर बैलेंस ऑक्सीजन एटम्स यूजिंग H2O and H+. ठीक है, और तरीका कैसा रहेगा यहां पर, तरीका नोटिस करना, ये थोड़ा याद रखने के लिए चीज है. एड डिजायर्ड नंबर. कैसे कैलकुलेट करते हैं ये डिजायर्ड नंबर ये मैं सिखाऊंगा. ठीक है, एड डिजायर्ड नंबर ऑफ H2O molecules on the oxygen deficient side and double the number of H+ on the opposite side. ठीक है, तो यहां पर इफ आई री राइट माई इक्वेशन. ठीक है, इफ आई लुक एट दिस इक्वेशन ओवर हियर एंड ट्राई टू फिगर आउट द काउंट ऑफ ऑक्सीजन एटम्स. यहां पे लेफ्ट हैंड साइड पे कितने ऑक्सीजन एटम्स हैं? इफ यू डू द काउंटिंग,
बताओ कितने ऑक्सीजन एटम्स दिख रहे हैं यहाँ लेफ्ट हैंड साइड पर, 40 प्लस 8 48, 48 प्लस 32 80 दिख रहे हैं, 80 राइट हैंड साइड पे कितने दिख रहे हैं, 5 × 4 × 3 60, 60 और 8 68 और 4 72 72 दिख रहे हैं, यस सर। ऑल राइट, तो व्हाट इज द डिजायर्ड नंबर, 8 ठीक है, तो आपको डिजायर्ड नंबर कैलकुलेट करना आ गया, सो डिजायर्ड नंबर इज 8, दैट मींस यू विल हैव टू ऐड 8H2O टू द डेफिशिएंट साइड, ऑक्सीजन डेफिशिएंट साइड, एंड डबल द नंबर ऑफ H+ ऑन द ऑपोजिट साइड, ठीक है। तो ये कैसा दिखेगा इक्वेशन, इट विल लुक समथिंग लाइक दिस नाउ, 10 FeSO4 प्लस 2 KMnO4 प्लस 8 H2SO4 इज गिविंग, ठीक है, यहाँ पे प्लस 16H+ भी है, इज गिविंग 5 FE2SO4 होल थ्राइस प्लस 2 MnSO4 प्लस 8H2O प्लस K2SO4, है ना। सो अब आपके पास में लास्ट स्टेप बचा है, विच इज स्टेप 8, दैट इज बैलेंस चार्ज, समटाइम्स इट कम्स यूज, समटाइम्स इट इज यूजलेस, ठीक है। सो बैलेंस चार्ज, बट दिस टाइम यूजिंग H+ आयंस, ठीक है, हम लोग एसिडिक मीडियम में या बेसिक मीडियम में हो, ये लास्ट वाला स्टेप सेम ही रहता है। तो अभी यहाँ पे लेफ्ट हैंड साइड पे कितना चार्ज है, व्हाट इज द चार्ज ऑन द लेफ्ट हैंड साइड, 16 चार्ज है, क्योंकि बाकी तो न्यूट्रल है, ये FeSO4 न्यूट्रल है, KMnO4 न्यूट्रल है, ठीक है, सब तो न्यूट्रल स्पीशीज है, सो लेफ्ट हैंड साइड पे चार्ज कितना हो गया अभी यहाँ पर, प्लस 16, और यहाँ राइट हैंड साइड पर 0, ठीक है, ये समझ में आया, yes. Yes, तो अब मुझे क्या करना पड़ेगा, बैलेंस चार्ज यूजिंग H+ आयंस, तो मुझे यहाँ पर क्या करना पड़ेगा, 16 H+ ऐड करने पड़ेंगे ताकि चार्ज बैलेंस हो जाए दोनों तरफ, yes. And actually वो H+ then kind of cancels out, ठीक है, so as such पिछले में स्टेप में ऑक्सीजन बैलेंस करते करते ही हमारा बैलेंसिंग हो गया था, ठीक है, तो ये स्टेप 8 कई बार काम आता है, कई बार नहीं भी आता है, तो इट इज ओके। ठीक है, नाउ दिस इज अ बैलेंस्ड इक्वेशन इन फ्रंट ऑफ अस, ठीक है सर, ऐड करके कैंसिल करने का मतलब क्या हुआ, हम लोग ऐसे भी कैंसिल कर सकते थे, हाँ हाँ कर सकते हो, वो कई बार कुछ ऐसे एग्जांपल्स हैं जिसमें स्टेप काम आएगा, ओके, काफी जगह नहीं आता है, बट आप जब देखोगे करोगे और क्वेश्चंस प्रैक्टिस तो आपको लगेगा समझ में आएगा, ठीक है, इतना पार्ट क्लियर है, यस सर, ओके। तो अब आप लोग ट्राई करो, ठीक है, बेसिक मीडियम में मैं एक एग्जांपल देता हूँ, ठीक है, एंड यहाँ पर पहले 6 स्टेप सेम रहेंगे, तो आपको चाहिए तो आप स्क्रीनशॉट लेना शुरू कर दो, ठीक है, या यहाँ से मैंने लिया, एक स्क्रीनशॉट ले लो, क्या करा उस चीज का, स्टेप 2 तक हो गया, फिर ये स्टेप 3 और स्टेप 4 का स्क्रीनशॉट ले लो, ठीक है, फिर इसका स्क्रीनशॉट ले लो, है ना, ठीक है, तो अब ठीक है, स्टेप 7 स्टेप 8 तो ठीक है थोड़ा सा अलग रहेंगे, मैं बताता हूँ आपको, बेसिक मीडियम का मैं बात कर रहा हूँ, सो लेट्स से यू हैव द फॉलोइंग रिएक्शन इन फ्रंट ऑफ यू, CLO4 minus ion
combining with MnO4, not MnO4 minus, say MnO2 minus ion. ठीक है, and OH minus ions. So you get MnO4, नहीं एक्चुअली ये MnO2 ही है और ये MnO4 बेसिक मीडियम में है ना, तो ये 2 माइनस ही होगा, प्लस ClO माइनस प्लस H2O. ठीक है, ये रिएक्शन है. एंड आयंस के फॉर्म में लिख दिया है मैंने, इट्स कंप्लीटली ओके. तो नाउ यू हैव टू बैलेंस इट आउट. ठीक है, फर्स्ट 6 स्टेप्स आर द सेम. तो आप एटलीस्ट वहां तक पहुंचो और फिर हम आगे बढ़ते हैं. सॉरी गाइज, आई थिंक मेरा नेट कनेक्शन बीच में ब्रेक हो गया था. आप लोग एक कॉपी कर लो रिएक्शन फटाफट और बैलेंस करो.
सर स्टेप 5 तक हो गया, 6 तो इसमें करने की जरूरत ही नहीं है। हाँ सर, 6 तक हो गया, 6 तक तो यस राइट। यहाँ पे आप ये प्लस 7 है, ये प्लस 4 है, तो ये प्लस 6 में और प्लस 1 में चला जा रहा है राइट। दीज आर रेडॉक्स स्पीशीज राइट। एंड आपने हाफ्स लिखे होंगे राइट ये कैसे रहेगा इसका, ये ऑक्सीडेशन हाफ है, Mn प्लस 4 से Mn प्लस 6 जा रहा है, प्लस 2 इलेक्ट्रॉन, और रिडक्शन हाफ हो जाएगा Cl प्लस 7 से Cl प्लस 1 जा रहा है, प्लस 5 इलेक्ट्रॉन। yes, ठीक है, सॉरी 6 इलेक्ट्रॉन, 5 नहीं, 6 इलेक्ट्रॉन, प्लस 6 इलेक्ट्रॉन गिविंग Cl प्लस 1। अब आप इनको एडअप करोगे कैसे, इसको आप 3 से ठीक है 3 से मल्टीप्लाई कर लो ना। यस सर, और उसको 1 से, तो अब आप क्या रहेगा यहाँ पर, ये 3 Mn प्लस 4 प्लस Cl प्लस 7 इज गिविंग 3 Mn प्लस 6 प्लस Cl प्लस 1। इनको कन्वर्ट करेंगे ओरिजिनल स्पीशीज, तो ये क्या हो जाएगा 3 MnO2 प्लस ClO4 माइनस इज गिविंग 3 MnO4 4 माइनस प्लस ClO माइनस राइट सर, माइनस 2 3 MnO4 में, MnO4 यस माइनस, हां एग्जैक्टली ओरिजिनल में ट्रांसलेट करना है करेक्ट। अब यहां तक हो गया, इसके बाद परफेक्ट, अब स्टेप 7 पे आ जाओ। स्टेप 7 कैसा रहेगा, ये क्योंकि बेसिक मीडियम में चल रहा है हम, तो थोड़ा सा अलग रहेगा। तो यहां पर स्टेप 7 का कैसा रहेगा, बैलेंस ऑक्सीजन एटम्स using H2O and OH-. ठीक है, and तरीका रहेगा add desired number
of H2O molecules to oxygen rich side. पहले deficient side में करते थे, अब यहाँ पे rich side में करेंगे. And double number of OH minus to opposite side. Right? So यहाँ पर अब आप desired number figure out करो कितना है. इधर कितना है, 10 ऑक्सीजन और इधर 3, 4, 12, 13, तो 3 का डिफरेंस आ गया. Yes, sir. Right? And, अब आपको क्या करना पड़ेगा, ऑक्सीजन रिच साइड पर H2O को डालना है ऑक्सीजन रिच साइड पर. ऑक्सीजन रिच साइड किधर था, राइट हैंड साइड पर. तो यहाँ पर 3H2O एंड यहाँ पे डबल the number of OH minus, that is 6 OH minus. ठीक है. Now step 8, although इसकी अगेन जरूरत नहीं पड़ी, ये हो चुका है बैलेंसिंग. आप देखोगे अभी यहां पर बैलेंस चार्ज यूजिंग H plus ions. ऑलरेडी यहां पे बैलेंस हो गया है, न्यूट्रल -1 के 6, तो कितना चार्ज हो गया इस तरफ, -7, और इस तरफ ये 3 × 2 -6 -1 0, तो कितना हो गया, -7 -7 दोनों तरफ है, यानी कि चार्ज ऑलरेडी बैलेंस. ठीक है, तो ये ऑलरेडी बैलेंस था, अदरवाइज वी वुड हैव टू यूज H प्लस आयंस. तो आपका ये ऑलरेडी बैलेंस्ड इक्वेशन यहां पर रहेगा. ठीक है, क्या कह रहे हो अंकुश सर, डन अप टू स्टेप 5 एंड देयर इज नो नीड ऑफ स्टेप 6. हाँ, स्टेप 6 वो सर पहले मैसेज डाला था. हाँ हाँ, ठीक ठीक. तो स्टेप 6 की एक्चुअली जरूरत नहीं पड़ी, क्योंकि मैंने क्या करा ना, मैंने इस बार आपको ऑलरेडी ये आयंस के फॉर्म में दे दिए. अदरवाइज मैं यहाँ पे क्या था, मान लो ऐसा ही रहता KClO4 और KOH एंड ये आपका KOCl ऐसा बनता. तो ये K क्या हो गया, स्पेक्टेटर स्पीशीज होता, जिसको फिर आपको इसको भी बैठ के बैलेंस करना पड़ता अगर जरूरत पड़ती तो. बट मैंने कहा कि वो हटाई देते हैं, सीधे आयंस के फॉर्म में आपको दिया, तो भी आप सीख गए कैसे बैलेंस करना है. ठीक है, अच्छा एक और सवाल जो आप खुद से ट्राई करो एंड फिगर आउट करो, जस्ट लास्ट है बैलेंसिंग में. सर ये बहुत लंबा मेथड है. हाँ हाँ, ये लंबा मेथड है, ट्रू, दिस इज अ लंबा मेथड. And the reason I wanted to do this method is I wanted to just show you certain fundamentals of how to go about balancing it. Having said that, आप लोगों को balancing आगे काम ज़्यादा आएगा ही नहीं. ठीक है, you won't need, because we are going to learn a concept called as equivalence concept, which makes balancing in you can say not required. उसमें without balancing we are able to understand how much of some species is going to react with how much of the other species. ठीक है, हिडन ट्रायल से भी आप बैलेंस कर सकते हो. अगर नंबर ऑफ एलिमेंट्स कम है तो यू कैन गो अबाउट डूइंग हिडन ट्रायल आल्सो, बस उसमें चार्ज बैलेंस करना मत भूलना. तो ये बेसिक मीडियम में, हाँ ये OH माइनस लिखा है तो बेसिक मीडियम में हो गया. ट्राई करो फटाफट.
ऑल राइट, हुआ आप लोगों से? यस सर। राइट, सो इसमें एज यू कैन सी इट इज एन एग्जांपल ऑफ अ डिस्प्रोपोर्शनेशन रिएक्शन, द सेम एलिमेंट इज अंडरगोइंग ऑक्सीडेशन एज वेल एज रिडक्शन, ठीक है, बट स्टिल ओके इफ यू राइट द ऑक्सीडेशन एंड रिडक्शन हाफ्स। तो ये आपका लेट्स से रिडक्शन हाफ हो गया और ये आपका ऑक्सीडेशन हाफ, ठीक है। अच्छा, इसमें लेट मी जस्ट राइट डाउन द स्पेक्टेटर एटम्स ओनली, क्योंकि उसी तरीके से मैंने आपको सिखाया है, ठीक है। सो बैलेंसिंग द एटम्स फर्स्ट, दो आयोडीन के लेफ्ट हैंड साइड है, दो आयोडीन राइट हैंड साइड है, देन चार्ज बैलेंस करना है, तो ये टू यहाँ पर ये आई टू, तो ये दो एटम्स हो गए और यहाँ पे 10 इलेक्ट्रॉन्स। तो अब इस इक्वेशन को 5 से मल्टीप्लाई करो एंड इस इक्वेशन से ऐड कर दो, तो ये कैसा हो जाएगा, 5 + 1 = 6 आई टू इज गोइंग टू गिव यू 10 आई माइनस प्लस 2 आई प्लस 5, राइट, और यू कैन फर्दर सिंप्लीफाई इट बिकॉज 2 कैन बी एलिमिनेटेड, यू कैन राइट आई टू प्लस 5 आई माइनस प्लस 2, ये आई प्लस 5 कहाँ से आ रहा है, आईओ 3 माइनस से, ठीक है। So, यहां तक आपका काम हो गया। अब ऑक्सीजन बैलेंसिंग करनी है आपको, यहाँ पे 0 है, यहाँ पर 6 है, तो आप क्या करोगे, जो रिच साइड है वहां पर आप सर आईओ 3 में 2 आएगा क्या? हाँ सॉरी सर, यहाँ पे 2 नहीं आना चाहिए सर, 2 नहीं आएगा ना, यहाँ पे आईओ 3 माइनस, वो तो हमने कैंसिल कर दिया। तीन ऑक्सीजन है राइट हैंड साइड पर, तो 3H2O इस तरफ एंड डबल द नंबर ऑफ OH माइनस ऑन दी अदर साइड, एंड चार्ज बैलेंस है, यहाँ पे -6 है और यहाँ पे भी -6 है, तो चार्ज ऑलरेडी बैलेंस्ड है, हमें लास्ट स्टेप की जरूरत नहीं पड़ी, तो ये मेरा बैलेंस्ड इक्वेशन हो गया, ठीक है। इस तरीके से आपको ये करना था, तो दिस इज गुड इनफ फॉर यू टू प्रैक्टिस एनी काइंड ऑफ बैलेंसिंग इक्वेशन, ठीक है। और भी एक और तरीका रहता है, बट आई डोंट वॉन्ट टू अननेसेसरी डिटेल इट आउट मोर बिकॉज बैलेंसिंग का इतना जरूरत आपको पढ़ने ही नहीं वाला है, ठीक है। आप इक्वेलेंस कॉन्सेप्ट सीखोगे तो आपके लिए ज्यादा फ्रूटफुल रहेगा, ठीक है। ये मोर ऑफ अ फॉर्मेलिटी है जो हमने पूरी कर ली है। ऑलराइट, अब नोटिस करना, लेट्स इंट्रोड्यूस द नेक्स्ट टॉपिक कॉल्ड एज इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट। जैसे आपने मोल कॉन्सेप्ट पढ़ा हुआ है, वैसे एक कॉन्सेप्ट है ये इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट। इसका क्या यूजफुलनेस रहता है नोटिस करना, दिस कॉन्सेप्ट इज यूज्ड टू एनालाइज रेडॉक्स रिएक्शंस विदाउट बैलेंसिंग देम। Right, that is, you can say, we can establish a relationship between reactants and products without coefficients. Right. Otherwise, mole concept में तो आपने कैसा सीखा था? Mole concept में coefficients लगते थे ना? Yes. Moles upon coefficient equal to moles upon coefficient equal to moles upon coefficient. ऐसे आप relationship establish करते थे between reactants and products. Correct. यहाँ पे आपको उस चीज की जरूरत
नहीं पड़ेगी, ठीक है। सी POAC इज मोर फंडामेंटल, POAC इज समथिंग विच इज इवन मोर फंडामेंटल बिकॉज दैट इज एप्लीकेबल नॉट जस्ट ऑन रेडॉक्स रिएक्शंस और एनी अदर रिएक्शन, सब पे रहता है, ठीक है, प्रिंसिपल ऑफ एटॉमिक कंजर्वेशन, तो वो तो एक तरीका होता ही है। हाउएवर दैट तरीका बिकम्स यूजफुल विद सर्टन टाइप ऑफ इंफॉर्मेशन, सर्टन टाइप ऑफ डेटा बींग गिवन टू यू, ठीक है। यहाँ पे आप जैसे जैसे इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट सीखोगे यू विल रियलाइज व्हाट एडवांटेजेस इट हैज, ठीक है। अभी एक बार मुझे कंप्लीट करने दो फिर समझ में आएगा। नाउ नोटिस करना, दिस इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट, ठीक है, इज गोइंग टू स्टार्ट विद अ वेरी important aspect with an important you can say fundamental called as n factor or isko sometimes valency factor bhi bolte hain, but the more common name is n factor. Now what is meant by this n factor or valency factor, wo aap by definition dekhna, theek hai, there will be, main note karke yahan pe likh deta hu because aage ye kaam aayega, there will be some modifications or you can say alternative ways to calculate n factor. मैं अभी यहां पर आपके सामने सबसे कॉमन, सबसे फंडामेंटल डेफिनेशन एज वेल एज कैलकुलेशन टेक्निक लिख देता हूं। ऑल्दो ये नोट ये बताना चाह रहा है दैट स्लाइट मॉडिफिकेशंस माइट बी नीडेड इन सर्टेन केसेस, ठीक है। सो यहां पर लेट मी प्रेजेंट द कोर डेफिनेशन, कोर डेफिनेशन एंड कैलकुलेशन ऑफ व्हाट एन फैक्टर मींस। दो डेफिनेशन है, दोनों सेम चीज मीनिंग करेंगी। इट इज डिफाइंड एज, और आई शुड लेट्स से राइट इट डाउन इन दिस वे दैट एन फैक्टर ऑफ अ स्पीशीज इज डिफाइंड एज द नंबर ऑफ electrons, or I should say number of moles of electron given or taken per mole of the species, or an alternate definition is n factor of a species is the net change in oxidation state per molecule of that species. ठीक है, स्पीशीज का पर मॉलिक्यूल बेसिस पर कितना एन फैक्टर
कितना ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज हो रहा है, ठीक है, ये फंडामेंटल डेफिनेशन रहेगा. लेट मी अप्लाई इट इन सर्टेन एग्जांपल्स दैट वी हैव जस्ट स्टडीड सम टाइम बैक. ठीक है, सो यहाँ पर आप नोटिस करोगे, लेट मी टेक द सेम सेट ऑफ एग्जांपल्स ताकि एक फेमिलियरिटी रहे आप लोगों के लिए. कहाँ गया, राइट, सो लुक एट दिस एग्जाम्पल. ये एग्जाम्पल था, ऑलराइट. तो इसमें आप नोटिस करोगे दैट इस पूरी स्पीशीज में, ठीक है, के एंड ओ आर स्पेक्टेटर, एम एन इज अंडरगोइंग चेंजेस. ठीक है, एम एन अंडरगोज रिडक्शन, राइट. तो यहां पर जो इसका एन फैक्टर आएगा, ठीक है, वो क्या रहेगा, कितना चेंज हो रहा है एम एन का, प्लस सेवन से कहा जा रहा है, प्लस टू, तो चेंज कितना हो गया, ठीक है, मतलब मैग्नीट्यूड वाइज बात कर रहे हैं हम लोग, ठीक है, मैग्नीट्यूड वाइज बात कर रहे हैं. तो पांच का चेंज हो गया और एक मॉलिक्यूल के अंदर, ठीक है, कितने एटम है ऐसे मैंगनीज के विच आर अंडरगोइंग अ चेंज, वन एटम. ठीक है, ये वन क्या सिग्निफाई कर रहा है, दिस इज वन एटम पर मॉलिक्यूल, राइट, एंड दिस फाइव सिग्निफाइड द चेंज, और यू कैन से मॉड ऑफ चेंज इन ऑक्सीडेशन स्टेट. तो ये एन फैक्टर कितना आ गया के एम एन ओ फोर का, फाइव, ठीक है. व्हाट अबाउट एफ ई एस ओ फोर, यहाँ पर एन फैक्टर कितना, देखो सल्फर एंड ऑक्सीजन आर स्पेक्टेटर, तो उनके बारे में सोचने का ही नहीं है. आयरन इज गोइंग अ चेंज ऑफ फ्रॉम प्लस टू टू, कहाँ जा रहा है, है ना, एक का चेंज हो गया, और कितने एटम्स हैं इस मॉलिक्यूल में आयरन के, जस्ट वन, राइट, सो ये इसका एन फैक्टर आ गया, ठीक है, ओके. व्हाट अबाउट MnSO4, इसका एन फैक्टर कितना रहेगा, फाइव, पांच का चेंज आ रहा है, एक मैंगनीज में चेंज आ रहा है, सल्फर ऑक्सीजन का स्पेक्टेटर है, इसका चेंज है, और इसमें भी एक ही एटम है, राइट. Fe2SO4 होल थ्राइस में इसका फैक्टर है, फोर, राइट, नहीं नहीं चेंज देखो ना, चेंज कितने का है, ये प्लस प्लस थ्री जा रहा है, यानी कि चेंज तो एक का ही हुआ, टू एटम्स थे, ठीक है, तो इसको अलग से हाईलाइट कर लेंगे यहाँ पर. The fact is that there are two atoms per molecule of Fe2SO4 whole thrice. ठीक है? Yes. All right. Now. ये एन फैक्टर निकालने का एक एग्जांपल हो गया, दैट हाउ डू यू कैलकुलेट, ठीक है, दिस इज द कोर डेफिनेशन, ठीक है, एज आई सेड सम मॉडिफिकेशंस विल बी सीन, ठीक है, मैं आपको बताऊंगा बाद में, बट पहले बेसिक से स्टार्ट करेंगे, ठीक है, डेफिनेशन ध्यान में रखोगे. अभी एक बार खुद से मुझे ट्राई करके बताओ, लेट मी टेक दिस अदर एग्जांपल, और हमने क्या किया था, लेट्स सी, ये वाला एग्जांपल है,
ठीक है, मैं ये वाला एग्जांपल नहीं ले रहा हूँ डिस्प्रोपोर्शनेशन वाला, क्योंकि ये डिस्प्रोपोर्शनेशन वाले में ये डेफिनेशन एप्लीकेबल नहीं रहेगी, ठीक है, वो मॉडिफिकेशंस लगेंगे, वो क्या होंगे मैं बाद में बताऊंगा, ठीक है, बट अभी के लिए लेट्स फोकस ऑन द सिंपल थिंग्स फर्स्ट. गेट मी द एन फैक्टर ऑफ द रेडॉक्स स्पीशीज. क्या क्या रहेगा एन फैक्टर, व्हाट विल बी द एन फैक्टर ऑफ दिस स्पीशीज? एक का चेंज, सॉरी छह का चेंज है, एक एटम है, इसका एन फैक्टर कितना रहेगा? दो का चेंज है, एक एटम है, इसका एन फैक्टर? दो का चेंज है, एक एटम है, सिक्स. छह का चेंज है, एक एटम है, ग्रेट. ठीक है, तो आपको काफी इजीली अभी एन फैक्टर निकालना आ गया. ठीक है, बेसिक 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 एन फैक्टर निकालना आ गया है आपको बेसिक केसेस के अंदर. ठीक है, लेट मी टेक वन टू मोर एग्जांपल. से समथिंग इन दिस वे, के टू सी आर टू ओ सेवन प्लस एच टू सी टू ओ फोर is going to give you Cr plus 3 and CO2. ठीक है, acidic medium में हो रहा होगा ये. And पूरा का पूरा reaction नहीं लिख रहा हूँ मैं. ठीक है, I am यहाँ पे लिख देता हूँ, not writing full reaction. Otherwise you might wonder कि सर ये क्या मतलब potassium का क्या हो गया right hand side. ठीक है, वो सब spectator है. ठीक है, because they are or other spectators, I'm not focusing, okay, because I'm not focusing on spectators. Okay, मैंने बस इतना लिख के छोड़ दिया आपके लिए जितना काम का है. Can you figure out the n factor of these redox species? फटाफट बताओ. फर्स्ट क्रोमियम का 6. ऑलराइट, सो आपने फिगर आउट करा कि यहाँ पर ये प्लस 6 ऑक्सीडेशन स्टेट से प्लस 3 में जा रहा है, एंड कार्बन जो है वो प्लस 3 से प्लस 4 में जा रहा है. ठीक है, तो यहाँ पे एन फैक्टर फिगर आउट करने की कोशिश करी, इसका कितना होगा पोटेशियम बाइक्रोमेट का, बाकी सब स्पेक्टेटर है, पोटेशियम स्पेक्टेटर है, हाइड्रोजन ऑक्सीजन स्पेक्टेटर है. ठीक है, तो क्रोमियम कितना का चेंज कर रहा है? 3 का, और 3 का रेट हो जाएगा. ठीक है, तो पर मॉलिक्यूल देखना होता है. नेट ऑक्सीडेशन स्टेट का चेंज 6 आ गया. ठीक है, तो इसका एन फैक्टर हो गया. व्हाट अबाउट दिस ऑक्सैलिक एसिड का एन फैक्टर कितना होगा? 1 × 2 = 2. 1 × 2 = 2 एटम. प्लस 3 से प्लस 4 जा रहा है, एक का चेंज हो रहा है और दो आ रहा है. राइट, व्हाट अबाउट दिस? 3 × 1 3 इसका 1 × 1 1 एक का चेंज है और एक ही एटम है. परफेक्ट, ठीक, तो आपको इनके एन फैक्टर निकालने आ गए. ऑलराइट, अब नोटिस करना, ठीक है, हाउ दिस एन फैक्टर इज गोइंग टू बी यूज्ड इन इक्विवेलेंस कांसेप्ट. ठीक है, so let me establish some analogy between mole concept and equivalence concept for you so that remembering things becomes easier. Okay, so mole concept ek taraf likhenge aur ek taraf इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट लिखेंगे.
and let me insert a breaker in between. Okay. Chromium की okay Ayush single and Ayan single दोनों का doubt है. Single brothers. Chromium की oxidation state plus three कैसे हुई? Like are you asking me कि ये reaction ऐसा क्यों हुआ? That's a different question altogether than what we are dealing in this chapter. कोई reaction क्यों होता है उसका answer तो thermodynamics बताता है. ठीक है, इस chapter में तो हमारा purpose है कि हाँ reaction हो रहा है तो उसका analysis देख लेते हैं. ठीक है, ऑल राइट. सो अब एक एक करके चलते हैं. कुछ टर्म्स हैं जो कि इस इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट में यूज होंगी विच आर क्वाइट एनालॉगस टू मोल कॉन्सेप्ट. सबसे पहली टर्म नोटिस करना, मॉलिक्यूलर वेट. राइट, क्या डेफिनेशन था मॉलिक्यूलर वेट का, याद आ रहा है आपको? It is the multiple definitions thing. You can say it is the mass in grams of one mole of substance. ठीक है, यहां पर आप नोटिस करना एक टर्म यूज किया जाएगा कॉल्ड एज इक्विवेलेंट वेट, जिसको हम लोग ऐसे EW से भी रिप्रेजेंट करेंगे शॉर्ट में. What does that term mean? It is the mass of substance. Okay, it is the mass, you can say, in grams of substance which gives or takes one mole of electron. ठीक है, ये इसका डेफिनेशन रहता है. Now, given the definition of n factor, एक important relationship emerge होता है जो कि हम लोग काफी extensively use करेंगे. Equivalent weight of a substance is equal to molecular weight upon n factor. ठीक है, तो ये एक इंपॉर्टेंट रिलेशनशिप रहेगा. ठीक है, नेक्स्ट नोटिस करना, ये रिलेशनशिप आपको डेफिनेशन से समझ में आएगा. ठीक है, एक बार जब दोबारा घर पे पढ़ोगे, एन फैक्टर का डेफिनेशन पढ़ोगे और ये डेफिनेशन पढ़ोगे जो मैंने यहाँ पे लिखा है, कहाँ गया, इनको कनेक्ट करोगे तो यू विल गेट टू नो. ठीक है, एन फैक्टर का डेफिनेशन क्या था? दैट कितने मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन
आर बीइंग गिवन और टेकन पर मोल ऑफ सब्सटेंस. एंड इक्विवेलेंट वेट इज दैट how much amount of the substance is giving or taking one mole of electron. So if I multiply that amount by n factor, right, I will get the mass of one mole of the substance, which is what molecular weight is. Although itna definitions mein mat ghusna, formula yaad rakhoge zyada sukhi rahoge, फटाफट questions mein apply honge ye. Ye just main un bachcho ke liye definitions wagera likh raha hu जो कि बाद में मुझे परेशान करते हैं कि सर फॉर्मूला तो ठीक है, क्वेश्चन भी हो रहा है, बट फील नहीं आ रही है. तो वो तुम्हारी फील के लिए है कि ये डेफिनेशन लिखा रहा हूं मैं. नेक्स्ट नोटिस करना, मोल कंसेप्ट में एक टर्म आपने सीखा था, मोल्स. व्हाट वाज मोल्स? मास अपॉन मॉलिक्यूलर वेट. ठीक है, वैसे ही यहां पर आप एक इंपॉर्टेंट टर्म सीखोगे which will be called as equivalence. It will be mass upon equivalent weight. Ek important term rahega ye bhi. And this also gives a definition also. Theek hai, again for those students who are like kya hota hai equivalence. Theek hai, so number of equivalents of a substance gives the total moles of electron given or taken by the substance in a reaction. Okay. And this definition will help you write down the relationship between moles and equivalents. ठीक है, ये notice करना. You can write down now equivalents, or you can use the above formula. ठीक है, इसको आप इसमें substitute कर दोगे तो आपको ये relationship मिल जाएगा. Equivalents will come out to be equal to moles into n factor. Okay, so this will be an important understanding. Ek aur relationship notice kar lena. Chicken. Let me also talk about that, which is मोलारिटी. ये एक टर्म भी आप लोगों ने पढ़ा था मोल कंसेप्ट में. इट वाज मोल्स ऑफ अ सब्सटेंस अपॉन वॉल्यूम इन लीटर्स. तो वैसे यहाँ पे हम लोग एक एनालॉगस टर्म यूज करेंगे कॉल्ड एज नॉर्मैलिटी, विच विल बी इक्विवेलेंस ऑफ अ सब्सटेंस अपॉन वॉल्यूम ऑफ सॉल्यूशन इन लीटर्स. एंड again it will be an important formula to remember. Okay. And of course now you can establish the relationship between molarity and normality. The relationship will come out something in this way. Normality is equal to molarity into n factor. So this is going to be an important foundation of equivalence concept. ठीक है, concept बताऊंगा अभी मैं आपको, but just wanted to demonstrate or show these terms which we'll be using quite often. ठीक है, equivalent weight, equivalence, normality, and these are analogous to what you have studied in mole concept. Molecular weight, moles, and molarity, and how n factor relates each of these. ठीक है, यहाँ तक का पार्ट क्लियर है?
यस सर। ओके, तो अब हम लोग इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट और यू कैन से लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस सीखेंगे, ठीक है, बट एक छोटे से ब्रेक के बाद। ठीक है, लेट्स टेक अ क्विक ब्रेक एंड देन रिज्यूम, 5 बजे रिज्यूम करता है।
All right, I hope everyone is back. ठीक है, so अब इस इंट्रोडक्शन टू इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट को हम लोग यूज करेंगे. ठीक है, टर्म्स जो है इक्विवेलेंट वेट, इक्विवेलेंस, नॉर्मैलिटी, राइट, हाउ दे आर रिलेटेड टू द मोल कॉन्सेप्ट टर्म्स, वो आप लोगों को क्लियर है. लेट्स यूज देम इन आर एनालिसिस ऑफ इक्वेशंस अंडर दिस हेडिंग कॉल्ड एज लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस. ठीक है, दिस इज नथिंग बट अ यू कैन से लॉ ऑफ कंजर्वेशन ऑफ इलेक्ट्रॉन्स. ठीक है, इट टॉक्स अबाउट द फैक्ट दैट इन अ रिएक्शन जितने इलेक्ट्रॉन्स दिए जाएंगे उतने इलेक्ट्रॉन्स लिए भी जाएंगे. So, how it comes of use, notice karna. कोई एक reaction है आपके सामने, say AA plus BB is giving CC plus DD, right? And mole concept से हम लोग क्या सीखते हैं? क्योंकि मोल कंसेप्ट हमें क्या सिखाता है, हाउ टू एस्टैब्लिश द रिलेशनशिप बिटवीन रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स. वी यूज द कोएफिशिएंट्स, वी से दैट मोल्स ऑफ ए कंज्यूम्ड अपॉन इट्स कोएफिशिएंट विल बी इक्वल टू मोल्स ऑफ बी कंज्यूम्ड अपॉन इट्स कोएफिशिएंट विल बी इक्वल टू मोल्स ऑफ सी प्रोड्यूस्ड अपॉन इट्स कोएफिशिएंट विल बी इक्वल टू मोल्स ऑफ डी प्रोड्यूस्ड अपॉन इट्स कोएफिशिएंट. ठीक है, नाउ नोटिस करना. ठीक है, से यहां पर यही रिएक्शन है. ठीक है, ए एंड बी वर रेडॉक्स स्पीशीज. मान लो ये रेडॉक्स रिएक्शन होता, एक रिडक्शन के थ्रू जा रहा होता, एक ऑक्सीडेशन के थ्रू जा रहा होता. देन इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट क्या कहता है? इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट सेज, यहां पर नोटिस करना, इक्विवेलेंट ऑफ ऑक्सीडाइजिंग एजेंट will be equal to equivalent of reducing agent. Right? इसका फंडा क्या है? That एक equivalence की definition क्या थी? अगर आपको याद हो तो यहाँ पे equivalence की definition, total moles of electron given or taken, right? तो oxidizing agent क्या कर रहा है? Electron ले रहा है. Right? So total electron taken is equal to total electron given. ठीक है, that's it. तो हम लोग इसको ऐसे लिख सकते हैं, इक्विवेलेंट ऑफ ए इज इक्वल टू इक्विवेलेंट ऑफ बी विल बी इक्वल टू इक्विवेलेंट्स ऑफ सी विल बी इक्वल टू इक्विवेलेंट्स ऑफ डी. ठीक है, अगर लाइक ए बी आर रेडॉक्स स्पीशीज एंड दे आर गेटिंग कन्वर्टेड इनटू सी एंड डी रेस्पेक्टिवली. ठीक है, सो सी एंड डी भी रेडॉक्स स्पीशीज ही हो गए. इनफैक्ट लेट मी राइट ओवर हियर एज दैट ए बी सी डी आर रेडॉक्स स्पीशीज. A, B, C, D are redox species. तो इस तरीके से हम लोग इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट को यूज कर रहे होंगे. एंड यहां पर आप नोटिस करोगे, ठीक है, दैट देयर इज नो नीड फॉर एनी कोएफिशिएंट. ठीक है, यू डोंट रिक्वायर एनी
कोएफिशिएंट ओवर हियर, विदाउट कोएफिशिएंट्स वी आर एबल टू एस्टैब्लिश दैट रिलेशनशिप. ठीक है, यहाँ मोल कंसेप्ट में यू नीडेड द हेल्प ऑफ कोएफिशिएंट्स. ऑलराइट, कैसे अब ये अप्लाई होगा आप यहाँ पे नोटिस करोगे, ठीक है, आप खुद समझ जाओगे. लेट मी टेक एन एग्जाम्पल, लेट मी रिकलेक्ट दिस एग्जाम्पल, यही वाला KMnO4 वाला. इसका मैं बैलेंस्ड फॉर्म पहले आपके सामने लेता हूँ, ठीक है. ये बैलेंस्ड फॉर्म था, राइट. तो इस बैलेंस्ड फॉर्म से व्हाट इज इट दैट वी नो एज अ रिलेशनशिप बिटवीन से रिएक्टेंट्स एंड प्रोडक्ट्स. आई नो दैट मोल्स ऑफ FeSO4 अपॉन 10 इज इक्वल टू मोल्स ऑफ KMnO4 अपॉन right is equal to moles of Fe2SO4 whole thrice upon 5 is equal to moles of MnSO4 upon 2, correct. This is our knowledge from mole concept. All right, ab isi reaction ko, ठीक है, लेट से मैंने बैलेंस नहीं करा होता, ठीक है, लेट मी टेक दिस वर्जन, ठीक है, जहां पे बैलेंस नहीं किया हुआ है मैंने, एंड जस्ट मैं एन फैक्टर्स के ऊपर ध्यान देना चाह रहा हूं. ठीक है, यहां पर आप नोटिस करना ना, इक्विवेलेंट सॉरी 5. आप पी मसी तो अब यहाँ पे बैलेंस नहीं है रिएक्शन, ठीक है, वी डोंट हैव अ बैलेंस्ड रिएक्शन, बट स्टिल नोटिस करना, आई विल गेट द सेम रिलेशनशिप जो मोल कंसेप्ट से है यूजिंग इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट. कैसे, आई नो इक्विवेलेंट ऑफ, जो मैं इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट अप्लाई करूंगा वो मुझे क्या कह रहा है. Equivalence concept is saying that you can write equivalence of KMnO4 is equal to equivalence of FeSO4 is equal to equivalence of Fe2SO4 whole thrice is equal to equivalence of MnSO4, right? And अभी थोड़ी देर पहले मैंने ये लिखा था that equivalence is equal to moles into n factor. है ना, ऊपर लिखा था ना ये. यस सर. तो इन फैक्टर तो पता है इनके, जो मैंने कैलकुलेट करके आपको दिखाए थे ऊपर थोड़ी देर पहले. तो अब अगर मैं यहाँ पे इनको अप्लाई करूं तो इक्विवेलेंट क्या हो जाएगा यहाँ पे, मोल्स ऑफ KMnO4 इनटू 5 इज इक्वल टू इक्विवेलेंट्स को मैं कैसे लिखूंगा यहाँ पर, मोल्स ऑफ FeSO4 into 1 is equal to moles of Fe2SO4 whole thrice into n factor 2 tha is equal to moles of MnSO4 into iska n factor kitna hai 5. To aap dekh lo kya dono same relationship aa gaye, ये वाला और ये वाला आर दे द सेम रिलेशन. ठीक है, सो दिस इज द एडवांटेज दैट वी आर गोइंग टू सी व्हेन वी आर गोइंग टू यूज इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट. ठीक है, वी गेट द सेम रिलेशनशिप. ठीक है, लेट मी राइट डाउन ओवर हियर. Okay, using equivalence concept, we get the same relationship between reactants and products.
without balancing the reaction, okay, without using any coefficients. Okay, this helps in a lot of faster problem solving. ठीक है, क्योंकि बैलेंसिंग आपने देखा था जैसे कैसे टाइम कंज्यूमिंग था. ठीक है, सो वी डिडंट रियली वांट दैट टू हैपन. ठीक है, सो कैन यू ज़ूम आउट अ बिट. हाँ हाँ, और नो सर, दैट्स फाइन. अच्छा, इतना पार्ट समझ में आया आप लोगों को? यस. ओके, ठीक है. तो अब मैंने आपको देखो क्वेश्चंस थोड़े कम प्रैक्टिस कराए हैं अभी, ठीक है, बिकॉज काफी इंटरलिंक कॉन्सेप्ट्स हैं. तो अब जब आप क्वेश्चंस प्रैक्टिस करोगे, ठीक है, तो देयर विल बी अ होल होस्ट ऑफ क्वेश्चंस. जब मैं लेट से लेक्चर वन के बारे में बात करूंगा, ठीक है, सो देयर विल बी अ देयर आर क्वेश्चंस एवरी ईयर. ठीक है, नीट में, जेई मेंस में क्वेश्चन आ जाता है, विच इज एज सिंपल एज कैलकुलेटिंग ऑक्सीडेशन स्टेट. ठीक है, मतलब ऐसा नहीं कि जरूरी आएगा, बट ऐसे क्वेश्चन भी आए हुए हैं कि ऑक्सीडेशन स्टेट निकाल दो. तो आपको या तो रूल्स यूज करने हैं या स्ट्रक्चर यूज करना है, राइट. समटाइम्स कुछ ट्रिकी सा आ जाएगा, ठीक है, जिसमें लेट्स से जैसे मैंने आपको एग्जांपल्स बताए थे, बट एवरेज वैल्यू रहती है या फिर इनकरेक्ट वैल्यू आ जाती है रूल्स से, स्ट्रक्चर से बताना पड़ता है. सर, आप क्वेश्चंस भेजेंगे ना, क्योंकि वो मॉड्यूल में तो नहीं है. आपके पास मॉड्यूल नहीं है क्या इसका? सर, रेडॉक्स वाला क्लास सर, 11 है सर, मोल कांसेप्ट में दिया हुआ थोड़ा. ओके ओके, मतलब ये तो यार आप एक बार अपने सेंटर हेड से बात करो ना, क्योंकि अच्छा ये तेशु कह रहा है, कह रही है साइट साइट पर भी है. एक बार लिंक भेजो ना तेशु, मैं बाकी लोगों को भी फॉरवर्ड कर दूंगा यहाँ पे, साइट से उठा लेगा. पनीशा, पनीशा पोर्टल पे कह रही है ना? हाँ, तो वो पनीशा के अंदर है. पनीशा का लॉगिन है आप लोगों का? यस. हाँ हाँ, तो फिर वो पनीशिया के लॉगिन के अंदर मिलेगा आपको, ठीक है. बट ऐसे हार्ड कॉपीज नहीं दिया आप लोगों का अभी तक? सर, 12 वाला अभी तक मिला नहीं है, भेजेंगे. और मतलब 12 के सिर्फ फर्स्ट मॉड्यूल मिली है. ठीक है, वो मिल जाएगी. रेडॉक्स तो 11 का टॉपिक था, 11 नहीं था. अरे शायद 11, क्या फर्क पड़ता है 11th या 12th से, आएगा तो सब. ठीक है, तो जैसा मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा था, ठीक है, देयर विल बी अ होल होस्ट ऑफ क्वेश्चंस व्हिच विल बी आस्किंग यू टू कैलकुलेट ऑक्सीडेशन स्टेट. ठीक है, देन देयर विल बी अ होल होस्ट ऑफ क्वेश्चंस व्हिच ये सेकंड मॉड्यूल में 11th की ये चैप्टर वॉल्यूमेट्रिक आंसर होगा, देखना. यस सर, सेकंड मॉड्यूल में. ओके, और सर पैनेशिया पोर्टल पे मॉड्यूल 3 में. हां हां हां, तो वो मॉड्यूल्स में आपको मिलेगा. हां सर, मिल गया, ऑनलाइन में भी है. ठीक है सर, ओके, थैंक यू. ग्रुप में फॉरवर्ड कर. हां, भेज देना ग्रुप पे भी किसी को चाहिए हो तो. अच्छा, देन ये टाइप्स ऑफ रेडॉक्स रिएक्शन के ऊपर डायरेक्ट क्वेश्चन नहीं बनेगा, बट ये टाइप्स ऑफ रेडॉक्स रिएक्शन का यूज बहुत ज्यादा रहेगा आगे.
क्योंकि जो n फैक्टर वाला मैंने आपको डेफिनेशन बताया ना आज जो लिखा अपन ने, वो मैंने सिर्फ और सिर्फ सिंपल केस के ऊपर एप्लीकेबल डेफिनेशन मैंने आपको बताया है, और उसके ही मैं एक्सटेंसिव क्वेश्चंस अभी पहले कराने वाला हूँ। ये जो डिसप्रोपोर्शनेशन, कॉम्प्रोपोर्शनेशन और इंट्रामोलिकुलर रेडॉक्स है, इन पर एन फैक्टर का डेफिनेशन और कैलकुलेशन का तरीका बदल जाएगा। ठीक है, कैसे बदलेगा मैं बताऊंगा, बट अभी मैं आपका मेजर फोकस ही सिंपल रेडॉक्स रिएक्शंस पर ही रखूंगा। ठीक है, इनका काफी अच्छे से एक्सटेंसिव प्रैक्टिस होना चाहिए तो फिर ये आसान लगने लगते हैं बाकी वाले भी। ठीक है, अच्छा, देन ये लिस्ट ऑफ ऑक्सीडाइजिंग एंड रिड्यूसिंग एजेंट्स, ये भी इनडायरेक्टली आपके सामने क्वेश्चंस में अपीयर होंगे। ठीक है, ऐसे रट्टा नहीं याद रखने की जरूरत रहेगी इसकी आपको, धीरे धीरे अपने आप याद हो जाएंगे जैसे जैसे आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे। ठीक है, फिर जो आज मैंने बताया है आपको बैलेंसिंग वाला पार्ट, इस पे भी कई बार एग्जाम्स में क्वेश्चन आए हुए हैं, ऑल्दो यू कुड नॉट वेस्ट टाइम एंड सिंपली गेट एन आइडिया फ्रॉम इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट ऑल्सो। ठीक है, उससे भी आप कोफिशिएंट्स के बारे में आइडिया लगा सकते हो कि वो क्या होंगे। ठीक है, विद टाइम पता पड़ जाएगा आपको जैसे जैसे अपन क्वेश्चन प्रैक्टिस करते जाएंगे। देन देयर इज अ होल होस्ट ऑफ क्वेश्चंस अगेन ऑन एन फैक्टर कैलकुलेशन, कि एन फैक्टर निकालना है आपको एक पर्टिकुलर कंपाउंड का। ठीक है, हाँ हाँ, आपको क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने पड़ेंगे। देखो ऐसा नहीं होगा कि बिना क्वेश्चन प्रैक्टिस करें हम लोग इसमें लाइक कंफर्टेबल हो पाएंगे, क्योंकि मैं कॉन्सेप्ट समझाता जाऊंगा, एग्जांपल क्लास में देता जाऊंगा, बट जब तक खुद से आप क्वेश्चन नहीं कर पाओगे तब तक यू वोंट गेट दैट कॉन्फिडेंस। ठीक है, तो ये आपका, हाँ हाँ, मॉड्यूल में इनफ इनफ वैरायटी है। ठीक है, काफी इनफ वैरायटी है मॉड्यूल में क्वेश्चंस की। सो अब इसमें आप नोटिस करो, हाँ, जैसे मैं कह रहा था कि एन फैक्टर के ऊपर काफी कैलकुलेशंस रहेंगी। ठीक है, और फिर ये एन फैक्टर का एप्लीकेशन करते हुए इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट की काफी कैलकुलेशंस रहेंगी। ठीक है, तो अब एक बार जूम आउट करके पूरा लास्ट एग्जांपल शो कर दीजिए, स्क्रीनशॉट लेना। तो अब इसमें डन, हाँ, नोटिस करना, लेट मी talk about n factor in miscellaneous case also before I start solving the questions। ना चलो मैं थोड़ी सी देर बाद करा देता हूँ। ठीक है, पहले let me help you apply जितना हम लोगों ने ये सीखा है। ठीक है, ऑल राइट, लेट मी आस्क यू क्वेश्चंस और फिर आप मुझे बताते जाओ, थोड़ा से क्वेश्चंस प्रैक्टिस करते हैं। ऑल राइट, क्या रहेगा आंसर? This is based on the definition of n factor.
मैं थोड़ा सा हिंट दे देता हूँ आपको. सो यहाँ पर ये X2H4 है, तो इसमें X का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना हो गया? -2. ठीक है, हाइड्रोजन +1 रहेगा ना. Yes. तो ये -2 हो गया. ठीक है, इट इज रिलीजिंग 10 मोल्स ऑफ इलेक्ट्रॉन. तो यहाँ पर पूछा जा रहा है कि ये जो इसने कंपाउंड Y बनाया, दिस इज लाइक कंपाउंड Y, इसमें ये X का ऑक्सीडेशन स्टेट कितना होगा? ठीक है, तो अब आप कैसे देखोगे यहाँ पर? -6. इट रिलीज्ड इलेक्ट्रॉन. ठीक है, रिलीज्ड वर्ड भी इंपॉर्टेंट है, यानी कि 10 इलेक्ट्रॉन इस तरफ है, यानी कि ऑक्सीडेशन स्टेट बढ़ेगा ना. समझ रहे हो? हाँ सर. यस यस. ये जो 10 इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, ये एक तरीके से आप इसका n फैक्टर भी बोल सकते हो. यस. ठीक है, तो n फैक्टर का डेफिनेशन क्या होगा? n फैक्टर इज इक्वल टू, यू कैन से, इन ऑक्सीडेशन स्टेट. ठीक है, पर मॉलिक्यूल. ठीक है, नेट चेंज इन ऑक्सीडेशन स्टेट पर मॉलिक्यूल. तो चेंज कितने का आ रहा है? ये क्वेश्चन मार्क. ठीक है, -2. अब एक्चुअली देखा जाए तो मैं एक्चुअली इसको पहले लिखता हूँ यहाँ पर, चेंज इनटू 2, क्योंकि देर आर 2 एटम्स पर मॉलिक्यूल, है ना. तो -2 से जितना भी जा रहा है ये, तो चेंज कितने का आ रहा है? 5 का. तो अब आप इसको ऐसे स्केल पर लिखने की कोशिश करो, ये -2, -1, 0, +1, +2, +3. राइट, तो ये 1, 2, 3, 4, 5 का चेंज. राइट, सो दिस इज योर फाइनल ऑक्सीडेशन स्टेट. ठीक है, ये आपका आंसर होगा. ठीक है, क्योंकि ये रिलीज कर रहा है इलेक्ट्रॉन्स को. यस. ये हाइड्रोजन तो +1 रहेगा ना. हाँ. तो अच्छा, टिश्यू का डाउट है सर, ये मेटालिक हाइड्राइड भी हो सकता है. अभी मेटालिक हाइड्राइड्स आर लाइक, फर्स्ट ऑफ ऑल उनका ऐसा फॉर्मूला नहीं रहता. ठीक है, बट चलो अगर मान भी लेते हैं कि मेटालिक हाइड्राइड भी हो सकता था. ठीक है, तो वो कैसा अल्केली और अल्केलाइन अर्थ मेटल का ही रहता है. एंड अल्केली एंड अल्केलाइन अर्थ मेटल्स दे वुड you can say उनका जो ऑक्सीडेशन स्टेट रहेगा वो तो रिएक्शंस में, लाइक अगर वो कंपाउंड बना रहे हैं, ठीक है, यहाँ पर लेफ्ट हैंड साइड पे कंपाउंड है, राइट हैंड साइड पे भी उनका कंपाउंड है, तो फिर उनका ऑक्सीडेशन स्टेट चेंज नहीं होता ना. उनका तो +1 ही रहेगा. दे कैन हैव एन ऑक्सीडेशन स्टेट ऑफ आइदर 0 और +1 ओनली. लेट्स से अल्कली मेटल्स है, या फिर अगर अल्कलाइन अर्थ मेटल है तो फिर
जीरो रहेगा एंड प्लस टू रहेगा. ठीक है, सो दैट प्रोवाइड्स यू अ हिंट कि इट इज नॉट अ केस ऑफ मेटालिक हाइड्राइड. ठीक है, एंड एक्चुअली ये है मतलब N2H4 का केस. रिएक्शन ठीक है, बट अ गुड डाउट नॉनेस. ऑलराइट, थोड़ा अच्छा क्वेश्चन था ये, रिलेटिवली थोड़ा सा इजियर क्वेश्चन देता हूं. चलो ऑलराइट, इसका आंसर बताओ. राइट, समझ में आ रहा है कैसे करना है? हाँ, कार्तिक एंड सोहम आप दोनों का आंसर करेक्ट है. करेक्ट, खुशी.
सो यहाँ पर यू नीड टू रिमेम्बर मल्टीपल कॉन्सेप्ट्स, एन फैक्टर, नॉर्मैलिटी, लाइक इनका डेफिनेशन इज समथिंग विच शुड बी क्लियर टू यू, लाइक डेफिनेशन ऑन शुड से द फॉर्मूला शुड बी वेरी क्लियर टू यू, राइट? सो वी अंडरस्टैंड नॉर्मैलिटी, इट इज इक्वल टू equivalence upon volume in liters, and equivalence is equal to moles into n factor, right? And moles is equal to mass upon molecular weight. ये मैं कैसे सोचता हुआ जा रहा हूँ, depending upon the data this thought process comes in, कि क्या दिया हुआ है और क्या पूछा जा रहा है, ठीक है? तो आई एम एबल टू कनेक्ट दोज डॉट्स. तो ये 0.2 दिया हुआ है, मास मुझे निकालना है, मॉलिक्यूलर वेट ऑफ KMnO4 ये कितना हो जाएगा, पोटेशियम होता है 39, मैंगनीज होता है 55 और ऑक्सीजन होता है 16, ठीक है? मिल जाता है, वैसे ये डेटा भी मिल जाता है क्वेश्चन में, इसमें नहीं दिया हुआ है बट मिल जाता है. एन फैक्टर ये तो आपने यहाँ से फिगर आउट कर ही लिया था कि ये +7 से +2 जा रहा है, तो एन फैक्टर 5 होगा, राइट? ठीक है, KMnO4 का एन फैक्टर 5 होगा, और वॉल्यूम कितना दिया जा रहा है, 0.5 लीटर. तो इसको जब आप सॉल्व करोगे तो आपको एन का वैल्यू मिल जाएगा. समझ में आया कैसे कराइए, ठीक है? यू कुड हैव बीन ट्राइंग सम अदर वे आल्सो एंड इट माइट बी अ लॉन्गर वे, बट दैट इज ओके, ठीक है? स्टार्टिंग में यू माइट नॉट बी एबल टू गेट द बेस्ट अप्रोच, द फास्टेस्ट वन. यू माइट हैव टू यू नो डेवलप अ सिंगल अप्रोच फर्स्ट टू थिंक कि हाँ, मतलब ये नॉर्मैलिटी था, ये इक्विवेलेंट था, ये एन फैक्टर था, एंड आप अलग अलग से उनको अप्रोच कर रहे हो और फिर कैलकुलेट करने की कोशिश कर रहे हो, ठीक है? दैट इज कम्प्लीटली ऑल राइट. यू कैन हैव दिस. दिस आंसर इज कमिंग 3.16 ग्राम एक्चुअली, 31.6 तो नहीं आ रहा है. 3.16 हाँ सर, मैंने ऑप्शन अभी थोड़ा ध्यान से देखा, 31 है यहाँ पे, मेरा 3.16 आया था. अब तुम लोग कह रहे हो तो आ रहा होगा, फिर कैलकुलेट करूं क्या मैं? सर 31.6 ही आ रहा है. एक बार देखो ना ये कितना होगा, ये 31.6 ही तो लग रहा है, बिकॉज ये 10 हो जाएगा. No sir, 3.16 हो जाएगा, वो 0.1 आ रहा है, उसको मल्टीप्लाई करके 0.5 × 0.2. चलो ठीक है, तुम लोग बोल रहे हो तो 31.6 को 3.16 कर देगा, ठीक है? Alright. एक बार तेरा स्क्रॉल कहाँ क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट. क्या चीज? यस सर, नहीं क्वेश्चन का स्क्रीनशॉट ले लिया, हो गया. ओके. अच्छा, लेट मी आस्क अ लिटिल बिट मोर बेसिक क्वेश्चन, ताकि अगर किसी को नहीं आ रहे हैं क्वेश्चन तो उनको भी दिखे कि किस टाइप के बेसिक क्वेश्चन भी बनते हैं, राइट? अमोनियम नाइट्रेट पता है क्या होता है, ठीक है? ऐसी कंपाउंड्स के नाम का फॉर्मूला लिखना आपको आना चाहिए, ये एक्सपेक्टेशन आपसे रहती है. अमोनियम नाइट्रेट will be NH4NO3. ठीक है, तो इसमें ऑक्सीडेशन स्टेट्स क्या क्या होंगे? हाँ,
तो यहाँ पर करेक्ट यू अंडरस्टैंड द फैक्ट दैट दिस एग्जिस्ट्स एज दिस कैटायन एंड एनायन अमोनियम प्लस आयन एंड नाइट्रेट आयन. तो अगर अब आप कैलकुलेशन करोगे तो यहाँ पे इसका ऑक्सीडेशन स्टेट -3 एंड इसका ऑक्सीडेशन स्टेट +5. सी ऑप्शन आपका आंसर रहेगा. ठीक है, हाइड्रोजन तो +1 रहता है और ऑक्सीजन -2 रहता है. ठीक है, आई होप ये समझ में आया होगा. ठीक है, इसमें तो किसी को डाउट नहीं था ना. Alright. How many moles of K2Cr2O7 are reduced by 1 mole of formic acid? ठीक है, अभी आपको रिएक्शन नहीं होगा दिमाग में, बट ठीक है, मैं आपको बता देता हूँ that the reaction will be of this nature. ठीक है, ये मैंने help कर दिया आपका. And it isn't a common reaction also. So, ठीक है, let me help you with the reaction of what happens and then you can answer. क्या है आंसर? हाँ, महक आपका आंसर करेक्ट है. हाँ, राइट पीयूष. कैसे करेंगे हम लोग, यहाँ पे आप देखोगे क्रोमियम +6 से +3 जा रहा है, राइट, एंड कार्बन +2 से +4 जा रहा है. ठीक है, बाकी तो स्पेक्टेटर्स है. तो अगर मैं एन फैक्टर निकालने की बात करूं तो ये 3 का चेंज 2 एटम, 2 का चेंज 1 एटम, 3 का चेंज 1 एटम, 2 का चेंज 1 एटम. तो अगर मुझे इन दोनों के बीच में रिलेशनशिप अगर निकालना है, हाँ राइट अंकुश, तो ये कैसा रहेगा? इक्विवेलेंट ऑफ K2Cr2O7 इज इक्वल टू इक्विवेलेंट ऑफ HCOH, राइट, सो मोल्स इनटू एन फैक्टर शुड बी इक्वल टू मोल्स इनटू एन फैक्टर, राइट. सो मोल्स कितना आ रहे हैं यहाँ पर आपके, ये आपको निकालने हैं. ये एन फैक्टर 6 है, 1 मोल ऑफ फॉर्मिक एसिड एंड उसका एन फैक्टर 2 है. यू गेट योर आंसर एज 1 बाय
थ्री, ठीक है, हाँ समझ में आया। कैसे करना था? All right. चलो एक और क्वेश्चन देता हूं मैं, एंड इसमें आई वुड आस्क यू, आई विल नॉट गिव द इक्वेशन टू यू बिकॉज दिस इक्वेशन इज एक्सपेक्टेड फ्रॉम यू टू नो, ठीक है, बट सिंस यू डोंट नो सो आई वुड आस्क यू टू गो बैक टू योर नोट्स ऑफ द प्रीवियस क्लास एंड फिगर आउट दिस रिएक्शन इफ यू कैन फाइंड इट समवेयर and see that ये KMnO4 oxalic acid को किस species में convert करता है, ठीक है। ठीक है, खुद तो यहाँ पर ये plus plus four में ही जा रहा है, ठीक है, वैसे तो acidic medium में तो plus two में जाना चाहिए था, बट ठीक है, यहाँ पे स्पेसिफाई करा हुआ है कि प्लस फोर में जा रहा है। ओ ठीक है, जस्ट फिगर आउट कि KMnO4 ऑक्सैलिक एसिड को किस स्पीशीज में लेके जाता है फ्रॉम व्हाट वी हैव स्टडीड, ठीक है। मैं यहाँ पर ये भी चेंज कर देता हूँ, let me actually put this as Mn plus 2 only, it's not Mn only, actually acidic medium mein plus 2 mein hi leke jata hai,
आया आंसर? सर थोड़ा रहा। चलो रिएक्शन तो बताओ, रिएक्शन क्या पता पड़ी सर? H2CO4 को ये किधर ले जा रहा है? खुद तो प्लस टू में आ रहा है और इसको CO2 में। CO2 हाँ ठीक है। एंड 100 ml ये ऑक्सीडेशन स्टेट्स का चेंज होगा ठीक है। तो अगर मैं आपसे n फैक्टर पूछूंगा KMnO4 का तो कितना रहेगा? 7। नहीं नहीं ये तो ऑक्सीडेशन स्टेट था, 7 से 2 जा रहा है 5। एक एटम। अगर मैं आपसे ऑक्सैलिक एसिड का n फैक्टर पूछूंगा तो कितना रहेगा? 2। 1 into चेंज और दो एटम्स है राइट। तो यहां पर कैसा रहेगा? इक्विवेलेंट ऑफ KMnO4 is equal to equivalent of H2C2O4 right। अब equivalents यहाँ पर KMnO4 के लिए मैं लिखना चाहूँगा moles into n factor ठीक है, whereas oxalic acid के लिए मैं कैसे लिखूँगा? moles into n factor लिख देता हूँ चलो, और moles को मैं क्या लिख सकता हूँ? molarity into volume है ना। तो अब यहाँ पे मोल्स दिए 0.01 और एन फैक्टर है 5 और यहाँ पर मोल्स हाउ मेनी ml पूछा है ठीक है। तो मोलारिटी दी हुई है 0.1 ठीक है, कैपिटल m तो मोलारिटी कैपिटल m 0.1 दिया हुआ है इनटू वॉल्यूम, ये मुझे फिगर आउट करना है लीटर्स में आएगा यहाँ इस फॉर्मूला में, और तो आंसर ml में है और n फैक्टर इधर कितना है 2, तो यहाँ से v कितना आ जाएगा? ये 0.5 upon 2 फर्स्ट ऑप्शन 0.25 liter दैट मींस ठीक है, ये आपका आंसर हो गया ठीक है। कहाँ गड़बड़ हुई वो आप लोग रियलाइज कर पाए? यस ठीक है। सर मैंने तो नहीं लिखा था, मैंने लिखा था MnO4- + C2O4 जस्ट आपने जैसा नोट पे था ना, जस्ट आयंस को ही पकड़ा था तभी तो ऐसा ही आ रहा था। मैं समझा नहीं तुम्हारा डाउट। मैंने जो जस्ट जो बेस रिएक्शन था ना MnO4- और वो जो C2O4 2-, मैंने जस्ट वैसे ही किया, मतलब वो आपने जो रिएक्शन लिखा KMnO4 + H2C2O4 उतना नहीं लिखा था। हाँ हाँ चलेगा ना, क्योंकि ये तो स्पेक्टेटर है ना। हाँ हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली हाँ भाई ठीक है, इसके फॉर्म में चलेगा। यस ठीक है। तो एक बेसिक अंडरस्टैंडिंग आप लोगों को समझ में आ रही है अभी ठीक है। सो व्हाट इज इट दैट वी हैव अकॉम्प्लिश्ड टिल नाउ वो मैं आपको बता देता हूँ ठीक है। ऑक्सीडेशन स्टेट निकालना ठीक है, मैं इसी पे थोड़ा सा क्वेश्चंस आपको दूंगा और प्रैक्टिस करने के लिए। ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेशन इज समथिंग विच वी हैव फिगर्ड आउट ठीक है। वी हैव ऑल्सो फिगर्ड आउट रिडॉक्स स्पीशीज इन अ रिएक्शन निकालना ठीक है, कौन सी ऑक्सीडेशन रिडक्शन करेंगी देन यू कैन से रिडॉक्स स्पीशीज पता करने के बाद में आपको बैलेंसिंग आ गई है ठीक है। बैलेंसिंग ऑफ रिएक्शन आप बता सकते हैं। नोटिस करना दैट ये जो सब टॉपिक्स हैं ठीक है, दीज आर इम्पोर्टेंट सब टॉपिक्स फ्रॉम अ नीट पर्सपेक्टिव
जेई एडवांस में इन पे खास कुछ होगा नहीं. जेई एडवांस कंसीडर्स दीस क्वेश्चंस टू बी लाइक टू बेसिक टू बी आस्क्ड. ठीक है, तो कुछ हद तक आप मान लो कि नीट और जेई मेंस में तो ये चीजें बढ़िया है. मतलब लाइक इनके ऊपर भी कई बार क्वेश्चंस रहते हैं. आप अपनी बुकलेट में पीवाईक्यूज देखोगे ना तो आपको है ना पीवाईक्यूज में आपको अंदाजा लगेगा कि काफी सारे क्वेश्चंस ऐसे हैं जिनमें इन्हीं सब के ऊपर दिमाग लगाना है. ठीक है, फिर इसके बाद में हमने देखा एन फैक्टर. ठीक है, एन फैक्टर कैलकुलेशन. एंड एन फैक्टर कैलकुलेशन में आप मान के चलो कि अभी हमने सिंपल देखा है. ठीक है, मिसलेनियस तो बहुत सारे केसेस रहेंगे, वो मैं आपको कराऊंगा, ये अभी करें नहीं अपन ने. ठीक है, मिसलेनियस क्या क्या केसेस रहेंगे मैं बताता जाऊंगा आपको. अभी मैंने सिंपल एकदम बताया है, सिंपल वाला ऑब्जर्वेशन. एंड उसके बेसिस पर, ठीक है, उसके बेसिस पर कैलकुलेशन ऑफ इक्विवेलेंट वेट, राइट, इक्विवेलेंस, नॉर्मैलिटी, राइट, ये आपको एक फंडा समझ में आ गया कैसे मोल कंसेप्ट से हम लोग इक्विवेलेंट वेट, इक्विवेलेंस, नॉर्मैलिटी ये सब रिलेट कर सकते हैं. ठीक है, बेस्ड ऑन आवर नॉलेज ऑफ मोल कंसेप्ट. एंड देन फिर मैंने आपको इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट भी सिखाया. ठीक है, इनफैक्ट यू कैन थिंक ऑफ इट, इक्विवेलेंस कॉन्सेप्ट और यू कैन से प्राइमरीली लॉ ऑफ केमिकल इक्विवेलेंस. ठीक है, ये भी सिखाया आपको. नाउ इसमें जो इजी क्वेश्चंस हमने थे, ठीक है, जो मैंने अभी कराए हैं आपको, यू कैन थिंक ऑफ देम एज इजी ओनली. ठीक है, एंड ये इजी क्वेश्चंस की मैं और प्रैक्टिस आपको कराऊंगा और वो इजी क्वेश्चंस का लेवल ही रहेगा व्हेन यू थिंक अबाउट मेंस एंड नीट का एग्जामिनेशन. ठीक है, अब इन बेसिक्स को बिल्ड करते हुए एडवांस्ड में जो क्वेश्चंस पूछे जा सकते हैं या जो पूछे जाते हैं, राइट, उनका लेवल मैं थोड़ी टाइम बाद आपके साथ लेकर आऊंगा. ठीक है, मे बी आफ्टर वन और टू मोर लेक्चर्स देन आई विल इंक्रीज और स्टेप अप द लेवल. ठीक है, इतना समझ में आया अभी? यस सर. ओके, तो अब मुझे एक चीज बता दो, आप लोगों के पास लेट मी फिगर दिस आउट. आप नीट का मॉड्यूल है आप लोगों के पास में? मेजरली बच्चे तो नीट के बैठे ना यहाँ पे. यस सर, मेडिकल वाले. एंड एडवांस के भी हैं, तो ऐसा करो मुझे एक बार ना ग्रुप पे आप लोग ग्रुप पर मॉड्यूल भेज दो. ठीक है, मैं अकॉर्डिंगली उसमें से आप लोगों को. सर एडवांस वाले तो भेजती है. हाँ, एक ये मेडिकल वाले भी भेज दो, मैं आपको अकॉर्डिंगली उसमें से फिर क्वेश्चंस ट्राई करने के लिए बोलता हूँ एज अ टारगेट फॉर नेक्स्ट वीक एंड देन वी विल डिस्कस. ठीक है सर, वो होमवर्क तेरा सेकंड ग्रुप में भेज दीजिएगा. मेडिकल एक सेकंड ट्रैक भी है और एक ग्रुप है वो वाले में. हाँ हाँ, दोनों में भेज दूंगा. So which chapter will be next? क्या आ गाइस? So next chapter कौन सा करेंगे उसके बाद? Next I
थिंक काइनेटिक्स, केमिकल काइनेटिक्स. ओके सर. ऑल राइट देन, टेक केयर, बाय बाय. और किसी को कोई डाउट है? थैंक यू सर. एनीवन वांट्स टू आस्क एनीथिंग? ऑल राइट देन, टेक केयर. थैंक यू.